हेलो पेरेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल मॉम्स गैलेक्सी। आज मैं आपको दिखाऊंगी चिकन सूप रेसिपी। बहुत ही सिंपल बेसिक मैंने बनाया है बच्चों के लिए। सर्दियों में तो आप अपने बच्चों को ये सूप दें, प्लस कोल्ड कफ में भी ये जरूर दें अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो। 8 महीने की एज के बाद से आप अपने बेबी को ये सूप दे सकते हैं। बस आपको उसमें से नमक हटाना है। आप चाहे तो इसमें और वेजीज ऐड कर सकते हैं, बट वो आप सेकंड स्टेप में करिए। फर्स्ट स्टेप में आप बेबीज़ को ऐसे ही सिंपल सूप इंट्रोड्यूस कराइए, उसके बाद आप धीरे धीरे वेजीज ऐड करिए। यहाँ पर लिया है 4 पीस विदाउट बोन चिकन, थोड़ा सा अदरक लिया है और 2 कलियाँ लहसुन की ली है जिन्हें मैंने कट कर दिया है। थोड़ा सा लिया है टमाटो और चॉप्ड ओनियन। और यहाँ पर मैंने लिया है छोटा प्रेशर कुकर, उसमें मैंने डाला है देसी घी आधा टेबल स्पून। आप चाहे तो सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा ही करना है। और इसमें मैं फ्राई करने के लिए डालूँगी लहसुन, अदरक भी डाल देना है और इसको हल्का चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कोई भी इंग्रेडिएंट इसमें जले नहीं। ओनियन भी डाल दिया है मैंने और करछी के हेल्प से इसको चलाते रहें। और अब डालूंगी कटे हुए टमाटर। और अब यहाँ पर ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा जीरा, काली मिर्च। ये भी आपको बहुत ही कम डालना है क्योंकि बेबी के लिए है। और साथ में ही डाल देना है चिकन। और यहाँ पर मैं ऐड करूँगी 2 गिलास पानी। और आप चाहे तो चिकन के पीसेस थोड़ा और बारीक कट करके भी डाल सकते हैं, मैंने थोड़ा बड़े कट किए हैं। और अब ऐड करूँगी मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक, ये आपको थोड़ा ही डालना है क्योंकि बेबी के लिए है, और थोड़ा सा हल्दी। और अच्छे से मिक्स करके प्रेशर कुकर का ढक्कन हमें बंद कर देना है। और 1 सीटी के बाद हम 10 मिनट के लिए इसको पकने देंगे लो फ्लेम में। प्रेशर कुकर को कूल डाउन होने देना है अपने आप ही। अब ये यहाँ पर ढक्कन मैंने हटा दिया है और अब एक मैशर की हेल्प से मैं यहाँ पर चिकन के पीसीज और जो भी इंग्रेडिएंट है इसमें अच्छे से मैश कर दूंगी। और अब यहाँ पर मैं छन्नी की हेल्प से सूप को छानकर अलग कर लूँगी और बाउल में कलेक्ट कर लूँगी। आप चिकन सूप को एयरटाइट कंटेनर में 3 से 4 दिन के लिए फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं और फिर ल्यूक वार्म करके दोबारा बेबीज़ को पिला सकते हैं। और ये बहुत ही आसान चिकन सूप तैयार है। हेल्दी होता है, प्रोटीन होता है चिकन में, और ये बच्चों की वीकनेस को भी दूर करता है, फीवर वगैरह में। आप इस सूप को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो हिट द लाइक बटन, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको भी प्रेस करें और बेल आइकन को भी हिट करें फॉर रेगुलर अपडेट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।